दोस्तों देश भर में बारिश के हालात काफी गंभीर चल रहे हैं। देखिए आज गुजरात के बनासकांठा में भी भारी बारिश हुई, कई घरों में पानी घुस गया। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश वाराणसी में हाईवे का 20 फीट हिस्सा भी ढह गया। तो वहीं हिमाचल मंडी में फिर से लैंडस्लाइड हुआ, कई लोग बेघर हो गए। ये देश में अलग अलग लोकेशन की तस्वीरें आप देख सकते हैं। भारी बारिश से लोगों के घरों तक में पानी घुस गया है। उत्तराखंड में तेज बारिश के चलते आज फिर से 4 धाम यात्रा को रोका गया। राजस्थान अजमेर दरगाह के बरामदे की छत भी गिर गई। हिमाचल मंडी में अब तक 13 लोगों की मौत हो गई। ये तस्वीर देखिए आप, उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग में अलकनंदा नदी का जलस्तर अचानक बढ़ गया। इससे नदी किनारे बने छोटे मोटे मंदिर और मकान भी पानी में डूब गए। और ये उत्तराखंड के सोनप्रयाग में एसडीआरएफ ने केदारनाथ मार्ग पर लैंडस्लाइड के बाद 40 लोगों का रेस्क्यू भी किया। मध्य प्रदेश के भोपाल में भी तेज बारिश के चलते तालाब का वाटर लेवल बढ़ गया। और ये राजस्थान अजमेर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में छत का हिस्सा गिरने के बाद मलबा बिखर गया। देखा जाए तो देश भर में हालात काफी गंभीर चल रहे हैं। और इस बीच अब मौसम विभाग की तरफ से अगले 3 दिन लगातार कई राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। तो आइए देखते हैं संपूर्ण भारत का मौसम पूर्वानुमान विस्तार से। सबसे पहले कुछ अलग अलग राज्यों के हालात देखते हैं। देखिए मध्य प्रदेश में आज बागेश्वर धाम में भी टेंट गिर गया, एक श्रद्धालु की मौत हो गई। भगदड़ में 8 लोग घायल हो गए। अयोध्या से धीरेन्द्र शास्त्री का जन्मदिन मनाने आए थे। ये लोगों का कहना है कि बारिश में जमीन गीली होने से टेंट नीचे आ गिरा और इसी घटना में एक व्यक्ति की जान चली गई। लोहे का ये एंगल सिर पर लगने से श्यामलाल कौशल नाम के शख्स की मौत हो गई। वहीं उत्तर प्रदेश में मानसून का अपडेट देखिए आप, वाराणसी में 20 फीट हाईवे अचानक धंसा। गोंडा में सरयू नदी उफान पर चल रही है, एक बुलडोजर भी डूब गया। फर्रुखाबाद में गंगा नदी खतरे के निशान के करीब बह रही है। ये तस्वीर देख सकते हैं आप फर्रुखाबाद की है, जहां गंगा नदी का जलस्तर इतनी तेजी से बढ़ रहा कि किसानों की खेतों में फसलें भी जलमग्न हो गई पूरी की पूरी। अभी भी मौसम विभाग की तरफ से कहना है कि अगले 5 दिन उत्तर प्रदेश में मौसम ऐसा ही रहेगा। आज भी यूपी में 10 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है, जबकि 30 जिलों में गरज चमक के साथ हल्की बारिश की भी संभावना जताई है। और इस दौरान 20 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। और मौसम विभाग ने कहा कि अगले 5 दिन उत्तर प्रदेश में हालात कुछ ऐसे ही रहेंगे। और छत्तीसगढ़ में देखिए आप, रायगढ़ कोरबा में तेज बारिश हुई, घरों में पानी घुसा, तालाब बनी सड़कें भी। छत्तीसगढ़ के भी 33 जिलों में बारिश का अलर्ट है। कोरापुट किरंदुल रेलवे ट्रैक पर चट्टान गिरी, जिससे 2 ट्रेनें भी कैंसिल की गई। ये वो रेलवे लाइन की तस्वीर भी आप देख सकते हैं। अभी यहाँ पर क्रेन वगैरह लगा करके मिट्टी और चट्टानों के पत्थरों को हटाया जा रहा है। अभी ट्रेनों की आवाजाही बाधित है। और ये देखिए छत्तीसगढ़ के रायगढ़ में दुर्गा विहार कॉलोनी, विनोबा नगर और कुछ मोहल्लों के घरों में भी पानी घुस गया है। छत्तीसगढ़ का मौसम एक नजर में देखिए, प्रदेश के अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। तो वहीं चेतावनी जारी की है कि कुछ जगहों पर मेघ गर्जन और वज्रपात यानी बिजली गिरने के साथ ही भारी बारिश की भी संभावना रहेगी। छत्तीसगढ़ की राजधानी में भी हालात कुछ ऐसे चल रहे हैं, गरज चमक के साथ बारिश की संभावना, कुछ स्थानों पर भारी बारिश की भी चेतावनी है। ये देखिए छत्तीसगढ़ बस्तर का चित्रकोट वाटरफॉल अपने पूरे शवाब पर बह रहा है। और ये तस्वीरें देखिए, लोगों के घरों में पानी घुसने के बाद लोग बाल्टी से पानी को बाहर फेंकते हुए हैं। छत्तीसगढ़ के कई जिलों में कई गाँवों में हालात इतने गंभीर चल रहे हैं। ये रायगढ़ की तस्वीरें देखिए, बारिश के चलते कई निचले इलाकों में कॉलोनियों में पानी भर गया। ये तस्वीर छोटे अतरमुड़ा क्षेत्र की है। और भी कई स्थानों पर रायगढ़ में जलभराव देखा गया। और ये बलरामपुर की सेंदूर नदी में पुलिस और एसडीआरएफ की टीम कोटवार की तलाश में जुटी हुई है। और दोस्तों ये छत्तीसगढ़ के मानचित्र का मानसून मैप देखिए आप, जहां जहां आप ब्लू कलर देख पा रहे, यहाँ अधिकांश जगहों पर बारिश की संभावना है। और जहां जहां आपको स्काई ब्लू कलर दिख रहा है, यहाँ भी अनेक स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। और ये तस्वीर देखिए छत्तीसगढ़ राजपुर में गागर नदी में मछली पकड़ने गए 3 पहाड़ी कोरबा बच्चे घंटों तक फंसे रहे, फिर उनका रेस्क्यू किया गया। तो हालात काफी गंभीर चल रहे हैं। और इस बीच चलिए आगे बढ़ते हैं, अपन हिमाचल प्रदेश के हालात देखते हैं। शिमला की ये तस्वीर देखिए, 7 सेकंड में 4 लेन का डंगा गिरा, कई मकानों को भी खतरा है, सेब के पौधे भी नष्ट हुए। हिमाचल मंडी में 2 और लोगों के शव मिले और 29 लोग अभी भी लापता हैं। हिमाचल में लैंडस्लाइड के चलते हालात काफी गंभीर चल रहे हैं। ये देखिए मंडी के थुनाग बाजार में बादल फटने के बाद आई बाढ़ से कई मकान भी क्षतिग्रस्त हो गए। भारी बारिश के बाद थुनाग में कई घरों को नुकसान पहुंचा है। अभी भी मौसम विभाग का कहना है कि हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला समेत अधिकतर जिलों में अगले 3-4 दिन मौसम ऐसा ही रहने वाला है। हरियाणा के मौसम हालात देखिए दोस्तों, 2 जिलों में आज बारिश हुई। पंजाब में छत गिरी, पिता और 2 बेटियों की मौत हो गई। हिमाचल में फ्लैश फ्लड के चलते हरियाणा जाने वाला हाईवे भी बंद पड़ा है। और भी हरियाणा में अगले 4 दिन तक मौसम के बदलते रहने की संभावना जताई है। मौसम विज्ञान केंद्र चंडीगढ़ ने 6 जुलाई तक हरियाणा में बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग के मुताबिक अभी तो 3 जिलों अंबाला, यमुनानगर और करनाल में तेज बारिश हो सकती है। वहीं पंचकुला और कुरुक्षेत्र में भी गरज चमक के साथ बारिश की संभावना है। बाकी इन 14 जिलों में भी हल्की मध्यम बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। अब अगले आने वाले 3 दिन 4 जुलाई, 5 जुलाई और 6 जुलाई को हरियाणा के किन किन जिलों में मौसम का हाल कैसा रहेगा, कहां कहां भारी बारिश की चेतावनी है, मौसम विभाग द्वारा जारी ये लिस्ट भी आप देख सकते हैं। चलिए अगला अपडेट देखिए, राजस्थान में अजमेर में दीवार गिरने से एक युवक की मौत हो गई, एक युवक की स्कूटी भी बही। चित्तौड़गढ़ में भी 13 इंच तक पानी बरसा। आज भी राजस्थान के 31 जिलों में बारिश का अलर्ट है। वैसे तो पूरे राजस्थान के अलग अलग हिस्सों में भारी बारिश आफत बनी हुई है। कोटा, अजमेर, चित्तौड़गढ़, पाली, भीलवाड़ा, बांसवाड़ा, जोधपुर, उदयपुर, ब्यावर समेत कई जिलों में हालात काफी गंभीर चल रहे हैं। ये कोटा जिले की तस्वीरें
देखिए आप मोड़क कस्बे में बारिश के कारण चोसला रोड और ईदगाह के आसपास 50-60 घरों में पानी भर गया। और ये चित्तौड़गढ़ के बेगू क्षेत्र के गांव मड़वदा में भी 10 स्टूडेंट फंस गए। एक ट्रैक्टर भी पूरा पानी में फंस गया, देख सकते हैं आप तस्वीरें। ये राजस्थान के अजमेर जिले के एसपी ऑफिस में भी पानी भरने से स्टाफ के लोग टेबल और कुर्सी पर पैर ऊपर करके बैठे हुए नजर आए। देखिए मतलब एसपी ऑफिस के भी हालात कितने गंभीर चल रहे हैं। ये अजमेर के कचहरी रोड पर बारिश से पानी पानी हो गया, मतलब रोड पर ही गाड़ियां बहने लगी हैं। तेज बहाव में स्कूटी बहती हुई दिख रही होगी आपको। अजमेर में बारिश से ख्वाजा साहब की दरगाह इलाके में भी पानी तेज रफ्तार से बहने लगा। ये अजमेर कचहरी रोड समेत अलग अलग तस्वीरें आप देख सकते हैं। ये राजस्थान चित्तौड़गढ़ के राणा प्रताप सागर बांध में लगातार पानी की आवक के चलते दोपहर ठीक 3 बजे एक और गेट खोल दिया गया। और ये राजस्थान झालावाड़ में एसडीआरएफ की टीम ने गागरोन गांव की आहू नदी से बोट के माध्यम से एक गर्भवती महिला का रेस्क्यू कर उसे हॉस्पिटल भेजा। और ये देखिए राजस्थान कोटा के मोड़क कस्बे में एटीएम में भी पानी भर गया। टोंक जिले के ये मालपुरा उपखंड में मुख्य सड़क पर बने रपट के ऊपर भी पानी बह रहा है। ये चंबल नदी के बांधों में हो रही पानी की आवक के चलते कोटा बैराज बांध के भी गेट खोले गए। अब ऐसे में मौसम विभाग की तरफ से कल 4 जुलाई को भी राजस्थान के अधिकतर जिलों में येलो अलर्ट है, जबकि कुछ जिलों में ऑरेंज अलर्ट भी है, जैसे जयपुर, दौसा, सवाई माधोपुर और टोंक वगैरह में। वहीं परसों 5 और 6 जुलाई को भी राजस्थान के अधिकतर जिलों में बारिश का अलर्ट रहेगा। केवल 3 जिलों में बारिश नहीं होगी, बाकी सभी जिलों में येलो अलर्ट है, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर को छोड़कर, है ना। तो ये राजस्थान राज्य के मौसम के हालात चल रहे हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में देखिए मंडला के कई गाँव में बाढ़ आई। होमगार्ड जवान भी तैनात किए जा रहे हैं, लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया जा रहा। पूरे प्रदेश में स्ट्रॉन्ग सिस्टम एक्टिव है अभी। मध्य प्रदेश के कई जिलों में आज दिन भर लगातार भारी बारिश के हालात देखे गए। मंडला के बिछिया इलाके में लगातार बारिश से कई गाँव में बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। अब तक 70 लोगों को सुरक्षित जगहों पर भी पहुंचा दिया गया। और भी दोस्तों अगले 4 दिन मध्य प्रदेश में मौसम कैसा रहने वाला है तो देख सकते हैं आप। 4 जुलाई, 5 जुलाई और 6 जुलाई को एमपी के किन किन जिलों में बारिश के हालात कैसे रहेंगे। और पंजाब में भी देखिए एक बड़ी दुर्घटना हो गई, बारिश से छत गिरी जिसमें 3 लोगों की मौत हो गई। आज पंजाब के भी 11 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। आईएमडी यानी भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने आकलन लगाया कि इस महीने जुलाई में पंजाब में खूब बारिश होगी। वैसे अभी पंजाब के 11 जिलों में सुबह 12 बजे तक, मतलब आज रात 12 बजे तक फ्लैश अलर्ट जारी किया गया। कभी भी अचानक तेज बारिश हो सकती है और बाढ़ जैसे हालात बन सकते हैं। अगले 24 घंटों के दौरान कल और परसों 5 जुलाई को भी पंजाब राज्य में फिर से भारी बारिश की संभावना बनी रहेगी। चलिए बिहार के मानसून अपडेट देखिए आप। जमुई, बांका में तेज बारिश हुई, सभी जिलों में अलर्ट जारी हुआ। अगले 5 दिन तक बिहार में लोगों को गर्मी से जरूर राहत मिलेगी। हालांकि बिहार के पटना में अब तक 33% कम बारिश देखी गई। मौसम विभाग की तरफ से आज भी पूरे बिहार राज्य में बारिश का अलर्ट जारी किया है। और न सिर्फ आज बल्कि अगले 5 दिनों तक पूरे प्रदेश में मौसम का मिजाज बदला बदला रहेगा। भागलपुर, मुंगेर, बेतिया, मुजफ्फरपुर, किशनगंज में आज भी बारिश हुई। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी गंगा नदी के बढ़ते जलस्तर का निरीक्षण किया। ये देख सकते हैं आप तस्वीरें, अधिकारियों को निर्देश देते हुए सीएम नीतीश। ऐसे में अब अगले 5 दिन बिहार में तापमान कैसा रहेगा तो न्यूनतम तापमान भी लगभग स्थिर रहेगा। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि बादल छाए रहने और लगातार बारिश की वजह से उमस भरी गर्मी से लोगों को राहत जरूर मिलेगी। ये बिहार के मानचित्र में आप देख सकते हैं सभी 38 जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी हुआ। पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, पूर्णिया, कटिहार, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, सीवान, सारण समेत सभी जिलों में बारिश की चेतावनी है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान। ओके, और चलिए बिहार के बाद ये देखिए भारत के मानचित्र में देश के किन किन राज्यों में मौसम का बारिश का ऑरेंज और येलो अलर्ट है। ऑरेंज अलर्ट है अभी पूर्वी राजस्थान, पूर्वी मध्य प्रदेश, गुजरात राज्य के कुछ रीजन में। इसके अलावा मध्य महाराष्ट्र, कोंकण, गोवा, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा, इन राज्यों में बारिश का ऑरेंज अलर्ट है। जबकि येलो अलर्ट में वो राज्य शामिल हैं जैसे पहाड़ी राज्य उत्तराखंड, हिमाचल हो गया, जम्मू कश्मीर, इधर हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, सौराष्ट्र, कच्छ, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, केरल, असम, मेघालय और तमिलनाडु, पुडुचेरी, इन राज्यों में भी येलो अलर्ट है। हालांकि जो ग्रीन ग्रीन एरिया आप देख पा रहे इन राज्यों में बारिश से थोड़ी राहत मिल सकती है अगले 12 से 24 घंटों के दौरान। ये मौसम विभाग की तरफ से आज का लेटेस्ट बुलेटिन जारी किया गया। बाकी और भी दोस्तों स्काई मेड वेदर की रिपोर्ट के मुताबिक मौसम विभाग का कहना है कि बंगाल की खाड़ी से उठे बादल अब और कहर बरपाएंगे। पूर्वोत्तर भारत के कई राज्यों में भारी बारिश के आसार बने रहेंगे। हालांकि दक्षिण भारत के राज्यों में बारिश का इतना जोर नहीं दिखेगा। तेलंगाना से लेकर केरल तक अब बादल गायब होते जा रहे हैं, तो किसानों का बारिश का इंतजार बढ़ने लगा। दक्षिण भारत में मानसून कमजोर होने के पीछे कारण ये है बंगाल की खाड़ी से उठने वाले निम्न दबाव का उत्तर की ओर रुख करना। इसलिए उत्तर पूर्वी भारत के राज्यों में ज्यादा बारिश देखने को मिल रही है। झारखंड पर बना सिस्टम भी अब कमजोर हुआ, तो दक्षिण भारत में बारिश की उम्मीदें नहीं होने की वजह से किसानों की चिंता बढ़ने लगी है। बाकी और भी अगले 24 घंटों के दौरान मौसम के संभावित गतिविधियां क्या रह सकती हैं, जिसकी जानकारी आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। उड़ीसा, झारखंड, उत्तर छत्तीसगढ़, पूर्वी मध्य प्रदेश, पूर्वी राजस्थान, पूर्वी गुजरात, कोंकण, गोवा, तटीय कर्नाटक, हिमाचल और उत्तराखंड में हल्की मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश भी हो सकती है। बाकी और भी कुछ अलग अलग राज्यों के मौसम के हालात देख सकते हैं आप। ओके, और हाँ दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप भारत के कौन से राज्य के कौन से जिले में रहते हैं और आपके यहाँ अभी भारी बारिश और बाढ़ जैसे हालात कैसे चल रहे हैं, कमेंट करके बताइए। देखिए मुझे साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, DLS न्यूज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। रोजाना ऐसी इन्फॉर्मेटिव जानकारियां, महत्वपूर्ण समाचार देखते
रहने के लिए। ओके, ख्याल रखिएगा अपने आप का, अपने परिवार का। मिलेंगे अगले नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।